बंधुकोण बदलुवा ऋतु कारण आपणକୁ थंडा काश एवं कफ भली समस्या भोगवाक पड़े। जदि आपको थरे थंडा बा काश भली समस्या आरंभ हो जाए तेबे आपणକୁ बहुत अधिक जंत्रणा अनुभूत होता है एवं आपण विभिन्न प्रकार एलोपैथी मेडिसिन सेवन करने आरंभ कर दियंती। एलोपैथी मेडिसिन प्रयोग करने पूर्व जदि आपण किसी घरेलू उपचार प्रयोग करेंगे तेबे आपण तुरंत आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करें। आज मैं आपण किसी एमती सहज घरेलू उपचार नहीं आसी जहाँ बनाइबा बहुत सहज अटे एवं यार सेवन करी आपण निजर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को तुरंत ठीक करें। तेबे आसतु जानिबा आपणकर कोल्ड एवं कफ भली समस्या को दूर करने आज रेमेडी को आम केमिति बनाइबा एवं यार सेवन केमिति करिबा सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। आ पूर्व ये वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। काश बा थंडा भली समस्या को तुरंत ठीक करने आज मैं आपणक सहित 3 ରୁ 4ଟି बहुत इफेक्टिव घरेलू उपचार शेयर करी। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। प्रथम रेमेडीटी आमे काढ़ा बनाइबा। सेथिपाई आपण एक पात्र गैस रे बसांतु एवं सेथिरे 2 ରୁ 3 ग्लास पानी नियंतु। एथिपाई आपणकु 3 ग्लास पानीर आवश्यकता पड़िबा। 3 ग्लास पानी को गैस रे बसई आपण ताहाको गरम हेबा पई छाड़ी दियंतु। एबे आपणकु एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे गोलमरीच। गोलमरीच प्रायतः समस्तकर रोषेई घरु बहुत सहजरे मिल जाए। एथिपाई आपण आधा चमच गोलमरीच नियंतु। तापर आपणकु एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे जीरा। जीरा मध्य आपणकर रोषेई घरु आपणको बहुत सहजरे मिल जिबा। एथिपाई आपण आधा चमच जीरार प्रयोग करंतु। एबे आपणकु एथिपाई तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा एमिति गोटे छोट खंड अदा। अदा को एहिपरि छोट छोट पीस रे काटी दियंतु एवं एथिरे प्रयोग करंतु। एबे आपण एही तीनोटी सामग्री को अल्प दरचेसा करी बाटी दियंतु। एबे देखंतु आमे जो 3 ग्लास पानी गैस रे बसाई थिले ताहा बॉईल हेबा को लागिलानी। पानी अल्प फुटी आसिला परे आपण बाटी रखितबा एही तीनोटी सामग्री को एथिरे पकेई दियंतु। एबे आपण एही तीनोटी सामग्री को लो फ्लेम रे 10 मिनिट पर्यंत भल भाबरे बॉईल करंतु जेमिति एही समस्त सामग्रीर पोषक तत्व एही पानी मध्य को आसी जिबा। बंधुकोण एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आपणकर कफ एवं कोल्ड भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक चमत्कारी होइथाय। आपण थरे याको निहाती बने ट्राई करंतु। देखंतु पानी हमर फुटी सारिछि। एबे आपण गैस बंद करि दियंतु। एबे आपण याको ढांकी की 10 मिनिट पर्यंत रखि दियंतु। 10 मिनिट परे जेबे यह संपूर्ण भाव ठंडा होई जिबा तेबे आपण याको आउ एक पात्र को छाणी दियंतु। एबे आमे एथिरे आउ एक सामग्री मिसाइबा ताहा अटे लेंबू। बंधुकोण जेमिति का आपण माने जानिछंती लेंबू विटामिन सी रे भरपूर अटे। सेथिपाई आज रे काढ़ारे आपण लेंबूर प्रयोग निहाती करंतु। फाळे लेंबूर रस आपण एथिरे भल भाबरे चिपुड़ी दियंतु। लेंबूरु मिलुतवा विटामिन्स आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। आज रे रेमेडी रे लेंबूर रस निहाती प्रयोग करंतु। एबे आपणकर एही काढ़ा बनी प्रस्तुत। एबे आपण एहाकू सेवन करि परिबे। एही काढ़ा को आपण 2 कप बनै दियंतु एवं स्टोर करी रखि दियंतु। दिन को 2 थर आपण एहार सेवन करंतु। खाद्य खाइबार आधा घंटा पूर्वरु किंबा खाद्य खाइबार आधा घंटा परे आपण एहार सेवन करि परिबे। केवल गोटे दिन आपण एही काढ़ार सेवन करि देखंतु। देखिबे आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या संपूर्ण भावे ठीक होई जिबा। तेबे यह होई गला प्रथम रेमेडी। एही काढ़ार प्रयोग करी आपण आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करि परिबे। एबे मु आपणकु आउ एक रेमेडी बनाइबा सिखाइबी। एहाको बनाइबा पाई आपणकु 3टी सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा। प्रथमे आपण आधा चमच महू एक पात्र को नियंतु। तापर आपणकु एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे लेंबू रस। किछि बुंदा लेंबू रस आपण एथिरे चिपुड़ी दियंतु। एबे आपणकु एथिपाई तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे दालचीनी गुंड। दालचीनी गुंड आपण एथिरे चिमुटाई मात्र प्रयोग करंतु। एबे बंधुगण आपण एही 3टी सामग्री को भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे आपणकर होममेड कफ सिरप बनी प्रस्तुत। एबे जानि नियंतु आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई यार सेवन किपरि करिवे। दिन को 2 थर आपणकु एहिपरि एहाको बनाइबा को हेबा एवं यार सेवन करबा को हेबा। जदि आपणकु बहुत अधिक कफ कोल्ड बा ठंडा भली समस्या अछि
तेबे आपण एही रेमेडी को एहीपरि प्रस्तुत करंतु एवं एथिरु 1 चामच डायरेक्टली कंज्यूम करंतु। देखिबा आपनको एथिरु ठंडा काश एवं कफ भली समस्या इंस्टांट रिलीफ मिलिबो। यह संपूर्ण प्राकृतिक एवं नेचुरल कफ सिरप अटे जहाँ आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को तुरंत दूर करिथाय। एबे जानि नियंतु आउ एक रेमेडी विषय रे। एथिपई आपणकु रसुणर आवश्यकता पड़िबो। केवल 1 पाकुड़ा रसुण आपणकु एथिपई आवश्यकता पड़िबो। प्रथम आपण 1 पाकुड़ा रसुण नियंतु एवं ताहार चोपा को काढी दियंतु। रसुण रे एंटी इन्फ्लेमेटरी एवं एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज मिलिथाय जहाँ आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक चमत्कारी होइथाय। प्रथम आपण एमिति 1 पाकुड़ा रसुण खंडे नियंतु एवं ताहाकु एहीपरि छोट छोट स्लाइस करी काटी दियंतु। एबे आपण एही रसुण खंड को नै आपणकर कळार जाकी दियंतु एवं एहाकु धीरे धीरे करी चोबई खांतु। हेले मन रखंतु एही छोट खंड रसुण खाइबा पई आपणकु जेमिति 10 रु 15 मिनिट समय लागिबो। बंधुगण खाइबा को आपणकु टेस्टी न लागि पारे हेले विश्वास करंतु जदि आपण एहार सेवन एही उपाय रे करि नेबे तेबे आपणकु ठंडा काश एवं कफ भली समस्या इंस्टांट रिलीफ मिलिबो बा तुरंत आराम मिलिबो। तेबे आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई आज मैं आपणक सहित 3 प्रकार होममेड रेमेडी शेयर कली जहाँ को बनाइबा बहुत सहज अटे एवं एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आपणकर रोषेई घर बहुत सहजरे मिल जिवो। बंधुगण यह छड़ा जदि आपनको सपुरी मिले तेबे ताहार जूस काढ़ी ताहाकु सेवन करंतु। सपुरी एमिति प्रकार पोषक तत्व मिलिथाय जहाँ आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। जदि आपनको सपुरी रस मिल जाए तेबे बहुत भल कथा। सपुरी जूस रो सेवन आपणकर ठंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई सेवन करि परिबे। तेबे आपनको एही भिडियोटी किपर लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं भिडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।